देखिए गाइस, पहले ये वायरल वीडियो देखे फिर इसके फनी कमेंट्स पढ़ते हैं। ये लड़कियां कितने प्यार से ऐसा छींक मारती हैं। ये क्या लड़का भाई, अबे ओए तो चलिए शुरू करते हैं। हम लड़कियां होती ही प्यारी हैं। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। ईस्ट एंड वेस्ट गर्ल्स आर बेस्ट। बात तो सही है। अच्छा लगता है हाथी ने छिक दिया। क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात। इंसान रॉन्ग, रावण राइट। समझ रहे हो, समझ रहे हो आप? कितने प्यार से ऐसा छींक मारती हैं।